हेलो दोस्तों, आज मैं फिर आपके लिए एक जाने माने जानवर का आवाज लेकर आया हूं। और हाँ, वीडियो को पूरा देखकर ही जाना। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि ऐसे बहुत से ही जानवरों को आवाज और फैक्ट रिलेटेड वीडियोस आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। अगर ये आवाज सुनकर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। अपने कानों को खड़ा कर लीजिए, अब आपके सामने आ रही है जेब्रा का सुरीली आवाज। ये है एक जेब्रा का आवाज। आपको कैसा लगा कमेंट में बताना, और किस जानवर से मिलता जुलता है। एक और जरूरी बात, अगर आप सच में उल्लू का आवाज सुनना चाहते हैं तो जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखिए, मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। एक और छोटी सी बात, अगर आप भी सक्सेसफुल लोगों का कोटेशन पढ़ना पसंद करते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। वहां मैं हर रोज नए नए कोटेशन अपलोड करते रहता हूं। उम्मीद करता हूं कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। धन्यवाद।